दोस्तों, अगर आपने गलती से भी इस पेड़ के पास जाकर कान लगाया तो आपको भगवान श्री कृष्ण के दर्शन हो सकते हैं। जी हाँ, मैं मजाक नहीं कर रही। वृंदावन के वंशीवट पर स्थित इस बरगद के पेड़ से आज भी भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी की आवाज सुनाई देती है। कहा जाता है कि जब श्री कृष्ण भगवान छोटे थे तो वे इस पेड़ की टहनी पर बैठकर बांसुरी बजाते थे और अपनी गायों को बुलाया करते थे। यही नहीं, श्री कृष्ण अपना अधिकतर समय इसी पेड़ के आसपास बिताते थे और अलग अलग लीलाएं भी किया करते थे। उनकी उपस्थिति से इस पेड़ के अंदर दिव्य ऊर्जा का संचार हुआ था। भगवान श्री कृष्ण के बाद कई ऋषि मुनियों ने इस पेड़ के नीचे तपस्या की, जिससे यह आम सा दिखने वाला पेड़ एक चमत्कारी पेड़ बन गया। यहाँ तक कि कई वैज्ञानिकों ने इस पेड़ पर रिसर्च भी की और उनका भी मानना है कि इस पेड़ के अंदर कुछ ना कुछ विशेष ऊर्जा है, जिसके कारण यहाँ भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी की ध्वनि आज भी सुनाई देती है। इसलिए जब भी आप वृंदावन जाएं तो वंशीवट के इस बरगद के पेड़ के पास जरूर जाएं। दोस्तों, कमेंट में राधे राधे लिखना ना भूलें।